بسم الله الرحمن الرحيم سورہ کہف کا جو سولہویں پارے میں جو حصہ ہے اس میں ذوالقرنین کا واقعہ ذکر کیا گیا ہے. اس سے پیچھے یاجوج ماجوج, اس سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت خضر کا, اس سے پہلے اصحاب کہف کا. اور یہ قریش نے جو تین سوال کیے تھے, یہ تیسرا بڑا سوال تھا جس کا خلاصہ یہ ہے کہ ذوالقرنین ایک عادل, انصاف پسند اور نیک دل بادشاہ تھا. اس کو اللہ تبارک و تعالی نے مشرق سے مغرب تک کی حکمرانی اور فرما روائی عطا کی تھی, اور روئے زمین کے تمام بادشاہ اس کے زیر نگی تھے. ظاہر میں وہ بادشاہ تھا, مگر باطنی طور پر وہ اصحاب کہف سے بھی بڑا فقیر تھا. تھا تو بادشاہ لیکن نا بادشاہ کے ساتھ ساتھ وہ فقیر تھا. ایک گویا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان میں بادشاہت اور ولایت دونوں چیزیں جمع کی تھی. اور یہ جب ولایت بادشاہت کے ساتھ ہونا, اس کا مزہ ہی کچھ اور ہوتا ہے. پتہ چلتا بھی تب ہے کہ بھئی آپ کے پاس وسائل ہے, ذرائع ہے, گناہ کے جتنے ذرائع ہیں سارے موجود, لیکن پھر بھی بندہ اللہ تبارک و تعالی کے لیے اپنا آپ خالص کر دے, یہ بہت بڑی بات ہے. چنانچہ اس کو ذوالقرنین کیوں کہتے ہیں؟ شریعت کے علماء کہتے ہیں کہ وہ دنیا کے دونوں کناروں یعنی مشرق اور مغرب پر پہنچ گیا. تو قرن اصل میں کہتے ہیں زمانے کو بھی کہتے ہیں, قرن اصل میں کہتے ہیں سین کو بھی. تو چونکہ یہ جو آپ کے افق ہے, افق کے کنارے جیسے کہ جانور کے کیا ہوتے ہیں سینگ ہوتے ہیں, اسی طرح یہ وہ سینگ ہے. تو چونکہ یہ دونوں سینگوں میں پہنچا, مشرق سے مغرب اور مغرب سے مشرق, اس لیے اس کو ذوالقرنین اور قرن یعنی دو جہتیں ہیں, دو زمانے ہیں, دو مختلف رخ ہے. ایک رخ بادشاہت کا ہے, دوسرا ولایت کا ہے. ویسے ظاہری شکل میں تو بادشاہت اور ولایت یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ذوالقرنین میں ان دونوں کو کیا کر دیا, جمع کیا تھا. یہ جو ذوالقرنین ہے, اس نے یاجوج ماجوج جو ایک ظالم قوم ہے اور جو انسانوں کے دشمن ہے, ان کو کیا کیا تھا؟ فتنہ اور فساد سے لوگوں کو بچانے کے لیے ان کو ایک دیوار لگا دی ہے. جیسے کہ اصحاب کہف ظالم بادشاہ سے نکل کر ایک غار میں گئے تھے, اس کے مد مقابل اس کا جو کام ہے بنیادی وہ یہ ہے کہ اس نے سد سکندری جس کو کہتے ہیں, جس نے ایک دیوار لگائی تھی یاجوج ماجوج کو بند کرنے کے لیے. اچھا, یہ جو ذوالقرنین کا جو واقعہ ہے, جس طرح اس کو سلطنت اور ولایت اور کرامت اور شان و شوکت سے اللہ تبارک و تعالی نے نوازا تھا,
इसी तरह इसकी बहुत सारी करामतें भी है। जाहिर बात है वो जो दीवार बनी हुई है ना वो लोहे की है यानी शीशा, तो जाहिर बात है लोहे की दीवार खड़ी करना कोई आसान काम तो नहीं है। आजकल के ये जो दौर है साइंसी और कितनी बड़ी बड़ी मतलब है इजादात है उसमें इस तरह का काम करना मुश्किल है। उस ज़माने में कैसे उसने किया, ये जना अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से उनकी मदद थी। ज़ुल्करनैन फरिश्ता तो नहीं था लेकिन बहरहाल फरिश्ता सिफत इंसान था जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने फरिश्तों की कुव्वत और कुदरत का एक नमूना बनाया था। ये जो ज़ुल्करनैन है ये इसका ज़माना कौन सा था इसके बारे में आता है, ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हम आसर था और उन पर ये ईमान भी लाया था और उनके सहाबा में से था यानी जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा यानी देखा भी और आप अलैहिस्सलाम पर ईमान लाया। अच्छा मुलाकात कहाँ हुई, बाद लोगों ने लगा है खाना काबा के सामने इनकी मुलाकात हुई, मुसाफ़ा किया, दुआ की दरख्वास्त की और उन्हीं की दुआ की बरकत से अल्लाह तबारक व ताला ने ज़ुल्करनैन के लिए मशरक़ से मगरब और मगरब से मशरक तक का सफ़र क्या कर दिया आसान। अब उस ज़माने में ज़ाहरी बात है मशरक़ से मगरब तक का सफ़र कोई आसान काम तो नहीं था, आजकल तो जहाज़ों का दौर है तो चलो, लेकिन जहाज़ों के दौर में भी मुश्किल है लेकिन उस वक़्त तो कोई चीज़ नहीं थी, गाड़ियाँ नहीं, कोई और चीज़ नहीं, इतने लंबे लंबे सफ़र जना। ये जो खिलाफ आदत और अक़ल को हैरान करने वाली जो फुतूहात है इस पर जो उनको कुदरत हासिल हुई ना वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ की बरकत से। चुनांचे कुरैश ने यहूदियों के कहने पर बार बार वरगलाने पर कि देखो ना इससे पूछो ज़ुल्करनैन, और उनको पता था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ज़ुल्करनैन का आपस में तो मतलब है, कहाँ ज़ुल्करनैन इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने का, कहाँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़े भी नहीं है, लिखे भी नहीं है, कभी किसी से मिले भी नहीं है, कोई इतनी तारीख से उनको शगब भी नहीं है। या तो बंदा हो ना कोई पढ़ता हो लिखता हो स्कूल जाता हो मदरसे, उस ज़माने के जो स्कूल और मदरसे जैसे यहूदियों के मदरसे होते थे जिसको वो बैतुल मिद्रास कहते थे, सारे लोग जमा होते थे, यहूदी पढ़ाते थे, आपका इस तरह का भी कोई शगप नहीं था कि आप जो है ना गए हो। तो इसलिए वो उन्होंने कहा चलो इधर जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो जाएंगे। चुनांचे इन आयात में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सारे सवालात के जवाबात जो है ना वो दिए हैं, जैसे कि अल्लाह ने फरमाया इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्द व आतैनाहु मिन कुल्ली शैइन सबबा, कि हमने ज़मीन में उसको ठिकाना दिया था। तमकीन कहते हैं मतलब है कुदरत दी थी हमने, अल्लाह तबारक व ताला ने कुदरत दी थी। लेकिन दुनिया में ज़ाहिर बात है जो भी कुदरत बंदे को मिलती असल कादिर तो कौन है, अल्लाह। जिसको जो भी कुदरत मिले वो किसकी तरफ से मिलेगी, अल्लाह तबारक अल्लाह की अता से होगा, अल्लाह की अता के बग़ैर किसी को कोई ज़ाती कुदरत चाहे कोई भी हो वो हासिल नहीं होती। इसलिए देखो यहाँ भी अल्लाह निस्बत अपनी तरफ करते हैं, इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्द व आतैनाहु मिन कुल्ली शैइन सबबा। जिस तरह अल्लाह तबारक व ताला ने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए हवा को मुसख़र किया था, इसी तरह ज़ुल्करनैन के लिए अल्लाह तबारक व ताला ने ज़मीन के सारे अतराफ और जवानब को मुसख़र कर दिया और तमाम रास्तों का इलम ज़ुल्करनैन गोया कि उस ज़माने का, जैसे आजकल के ज़माने में आपके पास कोई गूगल है ना गूगल, उस ज़माने के गूगल थे यानी मैप, सारा उसको पता था कि भाई इधर क्या है, उधर क्या है, उधर क्या है, इधर क्या है। वो आज लोग कहते हैं यार गूगल बड़े काम की चीज़ है, गूगल तो फिर भी मशीनरी है ना। ज़ुल्करनैन को अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी कुदरत से गोया कि उस ज़माने का क्या बनाया था गूगल में, वो हर चीज़ उसको पता था। रिवायत में आता है बाकी वल्लाहु आलम बिस्सवाब कि चार आदमी
तमाम रूई ज़मीन के बादशाह हुए हैं। ये जो रिवायात होती है ना तारीख़ के हवाले से, इसके बाद ये जो वल्लाहु आलमु बिस्सवाब, इसकी ज़्यादा मतलब है, ये सच्ची बात भी हो सकती है। और जब आप कहते हैं ना वल्लाहु आलम बिस्सवाब, इसका मतलब है कि मैं ज़िम्मेदारी नहीं ले रहा हूँ इसकी, मेरे नाम से आपको मतलब आगे बयान करने की इजाज़त नहीं है। और ये हदीस में एहतियात होती है कि आप एहतियात करते हैं कि भाई मैं ज़िम्मेदारी नहीं ले रहा हूँ, मैं एक बात कर रहा हूँ, किसी ने लिखी है और जना उसने अब ठीक लिखा गलत लिखा। हाँ, जो हदीसें हैं ऑथेंटिक है, बंदा फिर उसमें वल्लाहु आलम वो भी सवाब नहीं कहता, वो कहते नहीं ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या है फरमान है। चार बादशाह जो रूई ज़मीन के बादशाह हुए, यानी पूरी ज़मीन पर उनकी सल्तनत और बादशाहत रही, दो मोमिन थे, दो जना काफिर। मोमिन ज़ुल्करनैन और सुलेमान अलैहिस्सलाम, और काफिर बुख्त नसर और नमरूद। एक बुख्त नसर है और दूसरे नमरूद है। और जो पांचवा होगा ना फरमा रवा, वो हजरत महदी होंगे जो आखिरी ज़माने में आएंगे, अभी आए नहीं है। और उनके साथ जो है ना वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। ये चार पहले वाले, पांचवे महदी, ये उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से जना होंगे। और इसका मकसद हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली। एक तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में दीन को, फिर सहाबा ने उस दीन को पूरे जना अतराफ़ आलम में गालिब कर दिया था। अब तो मतलब ये कहना मुश्किल होता है कि भाई इस्लाम क्या है गालिब है, बल्कि इस्लाम तो मेरे ख़्याल में फ़ी ज़माना सबसे ज़्यादा जो मगलूब है वो क्या है, इस्लाम है। इस्लाम तो जो इस्लाम के मराकज़ है ना, मराकज़, अब इस्लाम का मरकज़ क्या है, मस्जिद। इस्लाम तो मस्जिद में भी मगलूब है, इस्लाम तो मस्जिद में भी मगलूब है, इस्लाम तो मस्जिद में भी जो चौधरी है, वडेरा है, या मस्जिद का कोई बड़ा है, उसी के मरहूनी मिन्नत पर है। जो मसला उसको अच्छा लगता है वो बयान किया जाएगा, जो मसला उसको अच्छा नहीं लगता वो बयान नहीं किया जाएगा। जो इस्लाम को बयान करने वाला बंदा है, ज़ाहरी बात है वो सारी बातें वो देख के कि भाई कहीं लोग नाराज़ तो ना हो जाए। तो इस्लाम तो इधर भी मगलूब है, दुनिया में तो उसका गलबा दूर की बात है, इधर भी दीन की सही बात बताना जो है ना वो मसाजिद में भी मुश्किल होती है। ये आपके पाकिस्तान में तो चलो फिर भी जो है ना ये मौलवी थोड़े से सरफिरे होते कह देते हैं, ये जो आपके सऊदी अरबिया में वो वहाँ तो एक लफ्ज़ भी आप इजाफी नहीं बोल सकते हैं। ये जो अभी शेख शुरैम को हटाया या उन्होंने, ज़ाहरी बात है वो जब छोटे बंदे को करते हैं तो कहते हैं हटा दिया, जब बड़ा आदमी होता है तो लोग कहते हैं उसने क्या कर दिया, इस्तीफ़ा दे दिया, रिज़ाइन दे दिया। तो रिज़ाइन कोई, देखो ये जो इमामत है ना, इमामत, इमामत के लिए रिज़ाइन का कोई दौर नहीं है। दीन वाहिद जगह है कि जिसमें रिटायरमेंट नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है ना, वैसे वैसे आप के दीन में और अमल की वजह से निकार आता है। बाकी तो सारी चीज़ें हैं, मसलन आप इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो रिटायरमेंट का एक दौर है, क्योंकि दिमाग काम करना एक टाइम में छोड़ देता है। इधर तो जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है तो आपका जहन मज़ीद खुलता रहता है, इल्ला ही कि कोई बीमारी ना हो या कोई और मसला ना हो। तो वो रिटायरमेंट ले ली, क्यों ले ली, इसलिए कि वो उसने कोई बात की होगी जो जो है ना वक्त के हुक्मरानों को अच्छी नहीं लगी होगी, और उन्होंने कहा होगा कि भाई नहीं आप अब हमारे साथ। डांस बात भी है, अब शायद मेरे ख़्याल में अब सुना है कि वहाँ पिछले साल इन्होंने तरावी 10-10 की थी, फिर इस साल शायद तरावी भी नहीं हो रही है, कोई इस तरह की कोई चीज़ें चल रही है वहाँ। बहरहाल ये जो है ना सिकंदर ज़ुल्करनैन के साथ ये जो पांचवा इमाम महदी है,
अल्लाह फरमाते हैं वैस अलूना का अंदिल करनैन, ये लोग तुमसे ज़ुल्करनैन के बारे में पूछते हैं, कुल आप कह दीजिए, सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा, मैं उनका कुछ हाल तुम्हें पढ़कर सुनाता हूँ। अल्लाहु अकबर कबीरा। ये ज़ुल्करनैन नाम के दो आदमी गुज़रे हैं, एक सिकंदर मकदूनी है, सिकंदर नाम के आदमी दो गुज़रे हैं। ज़ुल्करनैन के नाम के बारे में आता है कि इसका नाम क्या है, ज़ुल्करनैन तो उसकी सिफ़त है, लक़ब है, असल नाम सिकंदर है। सिकंदर नाम के दो आदमी है, एक सिकंदर मकदूनी है, लेकिन सिकंदर जो मकदूनी है ना उसको ज़ुल्करनैन करार देना मुश्किल है, क्यों, इसलिए कि सिकंदर जो मकदूनी है वो तो बेईमान शख्स था, उस वो तो ईमान नहीं लाया था, और खौफ खुदा से ज़ाहिर बात इसमें ईमान ना हो तो उसमें खौफ खुदा किधर से होगा। यहाँ जो कुरान उसके कुरान ने जिस शख्स का जिक्र किया है वो तो सिर्फ वसाइल और असबाब रखने वाला बादशाह ही नहीं है, बल्कि उसके अंदर ईमानी सिफात भी पाई जाती है, और उसने वक्त के जो ज़ालिम जाबिर बादशाहों के बरख़िलाफ़ अल्लाह के दिए हुए वसाइल को सर्व करके इंसानियत की खिदमत की है, और क़ियाम अदल के लिए उसको इस्तेमाल किया। ये जो आगे मज़बूत जो दीवार उन्होंने बनाई थी, ये चाइना वालों ने नहीं, ये असल में जिसको सद्द सिकंदरी कहते हैं, एक दीवार चाइना में है जिसका आप कह रहे हैं, दूसरी एक दीवार है जो काकेशिया में है, ये जो रूस के वो है पहली रियासतें थी जो बाद में रूस से आज़ाद हुई, उन रियासतों में एक रियासत है काकेशिया, उधर एक वो है जो अक्सर मुफस्सिरीन है ना या जोग्राफिया दान है उनका ज़्यादा वो ये है कि वो दीवारी चीन नहीं है ये, क्योंकि दीवारी चीन के ऊपर चढ़ा जा सकता है, ये वो काकेशिया वाला है जो ज़ुल्करनैन। इसके अलावा भी जना दुनिया में जगह जगह पे है, अब ज़ाहिर ही बात है, लेकिन कुरान देखो, कुरान का मकसद ये नहीं होता कि भाई ये दीवार है किधर या कहाँ पे है, और ये कुरान का मौजू भी नहीं है, कुरान तो सिर्फ किसी भी वाक़े से जो मकसद की बात होती है ना कि आपके लिए उसमें कोई नसीहत हो वसीयत हो वो निकाल के देता है, उससे ज़्यादा कुरान उस पर बहस नहीं करता। आप देखो ना कुरान का और ये बाइबल जितने भी है, बाइबल में ये जो वाक़ियात है ना, आप इनका और इनका जब आपस में देखते हैं ना तो बाइबल में नाम भी होता है, बल्कि उसकी माँ का नाम भी होता है, उसके बाप का नाम भी होता है, और देखो पूरे कुरान में कितने अम्बिया अलैहिस्सलाम का तذکرہ है, हज़रत जो है ना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद आज़र के अलावा, या फिर जो है ना वो चूँकि इब्राहीम याकूब इसहाक ये बाप बेटे और सारे अम्बिया है, वरना इस एतबार से कि ये बेटे हैं उसके इस तरह का कोई नाम, बाकी माँ का तो सिरे से कहीं तस्करा भी नहीं है, तो कुरान इस पे जो है ना वो बात ही नहीं करता। असल बतलाना क्या मकसूद है कि ये जो बंदा है नेक, इसने जब ये अपनी फतूहात के ज़माने में एक कौम के पास से गुज़रा, और वो कौम भी ऐसी कि जो पहाड़ों के दरमियान आबाद थी और हमेशा एक वहशी कौम के हमलों का निशाना बनती थी, वो उन पर हमला करते थे, जिसे कुरान ने याजूज माजूज कहा। तो इस मज़लूम कौम की दरख्वास्त पर ज़ुल्करनैन ने एक मज़बूत दीवार तामीर कर दी, जिसकी वजह से वो याजूज माजूज के हमलों से महफूज हो गए। अब ये जो है ना इशारतन किनायतन इसकी तरफ वो है, फिर जो कुरान कहता है कालो या ज़ुल्करनैन इन्ना याजूज व मअजूज मुफसिदून फिल अर्द,
उन्होंने कहा कि ये ऐ ज़ुल्क़रनैन या जोज माजोज इस ज़मीन में फसाद फैलाने वाले लोग हैं, तो क्या आप हमको तो क्या हम आपको कुछ माल की पेशकश कर सकते हैं कि जिसके बदले आप हमारे और उनके दरमियान कोई दीवार बना दें। यानी गोया कि उस ज़माने में भी जब आप किसी से काम लेते थे तो उसको थोड़ी बहुत पैसे देने पड़ते थे, तो उनने कहा हम आपको माल की पेशकश करते हैं। तो ज़ुल्क़रनैन ने कहा नहीं, अल्लाह ने मुझे जो इख्तदार दिया है ना वही मेरे लिए बेहतर है, लिहाजा तुम लोग हाथ पांव की ताकत से सिर्फ मेरी मदद करो, काम में मेरी मदद करो, मुझे पैसा नहीं चाहिए, मैं तुम्हारे और उनके दरमियान एक मज़बूत दीवार बना दूंगा। अब क्या करना है, मुझे लोहे की चादरें ला दो। यहाँ तक कि जब उन्होंने दरमियानी जो खला थी दोनों पहाड़ों के एक सिरे से दूसरे सिरे तक, एक पहाड़ इधर एक पहाड़ उधर, बीच में रास्ता था जिधर से वो आते थे और आके आबादियों को नुकसान पहुंचा के चले जाते थे, तो उन्होंने एक पूरा मिला दिया और मिला के अब कहा कि भाई अब आग लगाओ इसको। यहाँ तक कि जब उस दीवार को बिल्कुल लाल सुर्ख अंगारा कर दिया तो कहा कि अब पिघला हुआ तांबा ले आओ। अब पिघला हुआ तांबा लेकर अब उस पर उसको क्या कर दिया, ऊपर से उंडेल दिया, चुनांचे वो दीवार जी हाँ दीवार को ऊपर से तांबे से पलिस्तर किया। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, अब ये ऐसी दीवार बनी। अच्छा अब दीवार ऐसी है कि तांबा है, उस पर चढ़ा भी नहीं जा सकता और उसको सुराख भी, अब ये याजूज माजूज ने इस पर चढ़ सकेंगे और न इसमें सुराख बना सकते हैं। ज़ुल्क़रनैन ने कहा ये मेरे रब की रहमत है कि उसने मुझे ऐसी दीवार बनाने की तौफीक दी। फिर मेरे रब ने जिस वक्त का वादा किया है, जब वो वक्त आएगा तो वो इस दीवार को ढाकर ज़मीन के बराबर कर देंगे और मेरे रब का वादा बिल्कुल सच्चा है। अब ये जना उस दिन हम उनकी ये हालत कर देंगे कि मौजों की तरह एक दूसरे से टकरा रहे होंगे और सूर फूंका जाएगा। अब ये देखो ये याजूज माजूज दीवार क़ुर्ब क़यामत में रेजा रेजा हो जाएगी और याजूज माजूज पूरी दुनिया में फैल जाएंगे। अब क़ुर्ब क़यामत में कैसे वो जिन्हें वाक़यात किस्से कहानियाँ मशहूर है, याजूज माजूज आते हैं और उसको क्या करते हैं, चाटते हैं। तो ये जो ना लोहे को चाटते हैं, शीशे को चाटते हैं और शाम तक चाटते रहते हैं और जाते हुए जब थोड़ा सा रहता है इंशाल्लाह नहीं कहते हैं तो अगले दिन, ये सारी कहानियाँ हैं, कुरान इसका तस्करा नहीं करता। बस ये है कि बताया कि एक वक्त ऐसा है कि ये दीवार गिरेगी गिरेगी कैसे इसका वल्लाहु आलम। हज़रत ज़ैनब बिनते जहश फरमाती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से एक दिन बेदार हुए तो आपकी ज़बान से पर ये अल्फाज थे, ला इलाहा इल्लल्लाह वैलुन लिल अरबी मिन शर्रिन क़द इक़्तरब, अल्लाहु अकबर, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हलाकत है अरबों के वास्ते कि एक शर उनके करीब आ चुका है। आपने ये भी फरमा दिया कि फोतहा मिन रदम याजूज माजूज के जो याजूज माजूज का जो बंद है ना उसको थोड़ा सा खोल दिया गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ की उंगलियों से 10 का और एक रिवायत के मुताबिक 90 का, 10 का और एक रिवायत के मुताबिक 90 का सुराख भी बनाकर दिखाया कि इस दीवार में इतना सुराख हो गया है। हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा नहीं, हज़रत ज़ैनब बिनते जहश उम्मुल मोमिनीन, उन्होंने पूछा कि अनुहलक, क्या हमें हलाक किया जाएगा, वफीन अस्सालिहून, और हमारे दरमियान क्या होंगे, नेक लोग भी होंगे। आपने फरमाया कि हाँ लोग उस वक़्त हलाक कर दिए जाएंगे, इदाकत और अलखबूस, कि जब उनमें बुराइयाँ कसरत से हो जाए, ज़्यादा जब खबासत और फितना फसाद
बढ़ जाएगा, चाहे उनमें नेक आदमी भी मौजूद हो। अब देखो, ये एक रिवायत है जिसमें सुराख हुआ है। हुआ कैसे? इस रिवायत में उसका तस्करा, छाटने का तस्करा नहीं है। तिर्मिदी की रिवायत से भी एक ये बात मालूम होती है कि याजूज माजूज इस बन को सारा दिन तोड़ने की कोशिश करते हैं, छाटते नहीं हैं, तोड़ते रहते हैं। शाम को जब वापस जाते हैं अगले दिन, फिर वो उसी तरह उसको अल्लाह तबारक व ताला बना देते हैं। जब अल्लाह का हुक्म आएगा तो ये हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दोबारा नुज़ूल के वक्त इनका खुरूज होगा। उस वक़्त ये सारे के सारे आएंगे और दुनिया में वो फसाद मचाएंगे कि सारी दुनिया पर याजूज माजूज का गलबा होगा और ये लोग बड़ी तबाही मचाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक किसी वबाई मरज ताउन वगैरह में फिर मुबतला होकर एकदम ही सारे हलाक भी हो जाएंगे। वरना अगर ज़्यादा अरसा तो दुनिया में कोई चीज़, बल्कि रहने के तो खैर जितना अरसा वो रहेंगे तो दुनिया को रहने की के काबिल भी नहीं बनाएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो मुसलमान कुछ चंद लोग होते हैं उनको कोई तूर पर ले जाके उनको उनकी हिफाजत करेंगे। अब ये याजूज माजूज कि इंसानों के साथ जो रेशो है तदाद का, इंसान एक और 999 याजूज माजूज। एक रिवायत है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसरत के साथ लोग जहन्नम में जाएंगे। फिर आपने फरमाया कि हर हज़ार में से एक बंदा जन्नत में जाएगा, बाकी सारे जहन्नम में जाएंगे। सहाबा फरमाते हैं हमारी तो जान निकल गई कि भाई वो एक जो बंदा होगा, पता नहीं कौन खुशनसीब होगा कि जो मतलब जन्नत में जाएगा। अब हज़ार में से एक तो कोई मतलब तादाद नहीं है। तो आपने फिर फरमाया कि खुशखबरी हो तुम्हारे लिए, असल में इंसानों की जो याजूज माजूज के साथ तादाद की रेशो है ना, वो 999 और एक है। ये जो 999 होंगे ना, ये याजूज माजूज वाले जो ना होंगे। तो सहाबा कहते हैं हमारी जान में जान आई है कि चूँकि ये सारे काफिर ही होंगे, इनमें तो मुसलमान कोई नहीं है। अब ये जना वाकया बयान करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुफार ने जो सवाल किया था यहूदियों के कहने पर उनके मुंह क्या कर दिए, बंद करा दिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उनमें जो दज्जाल है, चूँकि आप लोगों ने शुरू में बताया था कि ये जो सूरत इसकी तिलावत दज्जाल की हिफाजत के लिए, ज़ुल्क़रनैन मादी वसाइल की बहतात के बावजूद अल्लाह के वजूद पर यकीन भी रखता था, आदल भी करता था, इंसाफ भी करता था, लोगों की मदद भी करता था, उसकी तरफ दूसरी तरफ जो है ना दज्जाल है जिनके पास मादी वसाइल है लेकिन ना वो जो मगरिब का सबसे बड़ा नुमाइंदा बनकर ज़ाहिर होगा। अब उसकी शक्ल क्या होगी, सूरत क्या होगी, बहरहाल जो है ना एक गैर मामूली ताकत का मालिक होगा। ख़जाने उसके हाथ में, खाने पीने की चीज़ें उसके हाथ में, बारिश बरसाने का निज़ाम उसके हाथ में। आपके सारे लोग कहते हैं कि आजकल ये जो ATM कार्ड है या फिर जो है ना वो डेबिट कार्ड है या फिर उससे आगे बढ़कर जो
दूसरा कार्ड है जो वो डेबिट से ऊपर क्या होता है उसको, हाँ क्रेडिट कार्ड है, ये सारे हैं, ये सारे दज्जाली वो जो निज़ाम है ना उसी के साथ लिंक्ड है। अच्छा फिर आपके जो आईडी कार्ड है, पहले आईडी कार्ड से आपका ये तो पता चलता था कि आपको पुलिस वाले रोकते थे, रुक जाओ भाई, तो आप दिखा देते थे, पता चलता था ये पाकिस्तानी है। लेकिन आईडी कार्ड से ये नहीं पता चलता था, ये सेटेलाइट से लिंक्ड नहीं होता था। अब आपका आईडी कार्ड सेटेलाइट से लिंक्ड है, इधर बैठे हुए आपके जेब में आईडी कार्ड है तो उधर से पता चलता है कि आप किधर बैठे हुए हैं। ये जो चिप लगी हुई है ना, ये वो चिप है कि जो उधर लिंक्ड है उससे पता चलता है कि आप किधर। जैसे ये मोबाइल में चिप है, अब ये मोबाइल है ना, हम बोल रहे हैं कुरान, ये कुरानी की बात कर रहे हैं, इसको मैं थोड़ी देर बाद खोलता हूँ ना और अपना फेसबुक खोलता हूँ या जो ना वो, तो इस पर ज़्यादा जो जो ना वो आएंगे ना, ये किसके आएंगे, ये जो हमने अभी पढ़ा है ना इसके ज़्यादा ऐड आएंगे और मेरे सामने ये चीज़ें ज़्यादा आएंगी। यानी मेरे इस सुन बोलने को ना ये कर रहा है कि इसकी मतलब है किस चीज़ में दिलचस्पी, ये जो अभी बैठी हुई मजलिस है इस मजलिस में दिलचस्पी क्या है। अगर हम कोई और बात करें तो आप जब इसको खोलेंगे तो या फिर आप कभी ट्राई कर लेना, जब आप करते हैं ना वो कोई एक मसलन मौलाना तारिक जमील साहब का बयान निकालते हैं तो फिर गूगल आपको वही मौलाना तारिक जमील साहब के बयानात सामने करता है, वो आपके इस एक उससे आपके उसका अंदाज़ा लगा लेता है कि भाई इस बंदे को फिर आपका सिम जारी बात है लिंक्ड है किस से, आपके आईडी कार्ड से, और आपके आईडी कार्ड का वो चिप वो लिंक्ड है सेटेलाइट से। तो गोया कि उधर से वो देख रहे हैं कि कितने मुसलमान ऐसे हैं कि जो सही मनों में मुसलमान है। अब ये आप खोल रहे हैं ना, अब जो भी खोल रहे हैं उनको पता है ये कौन है, ये बंदा कौन है, क्या है और क्या देख रहा है, इसलिए वो उनको सारी वो चीज़ें। और ये ज़ाहिरी बात है दज्जाली क़ुव्वतें हैं, ये गैर मामूली क़ुव्वतें हैं जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है ना वो टेक्नोलॉजी की सूरत में या बराह रास्त अल्लाह तबारक व तआला जो है ना वो अता करेंगे। और लगता भी अब ऐसा ही है कि दज्जाल के आने में कोई ज़्यादा देर अब नहीं लगेगी, क्योंकि दज्जाली तहजीब और जो दूसरे जो ईमानी तहजीब तकरीबन अपने उस पे है, ये वाले पीक पे है, ये वाले कमज़ोरी के आखिरी हद तक जो है ना पहुँचे हैं, ईमान बचाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा उधर। इधर 2 रुपए देखकर बंदा जो है ना वो ईमान बेचने को आ जाता है। लिहाजा ये जो दज्जाली फितने हैं इस पे अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए, सूरह कहफ की तिलावत, और सिर्फ सूरह कहफ की तिलावत नहीं, तिलावत के साथ साथ जो दज्जाली फितने है उसके जो है ना वो ख़त्म करने के लिए और उसका मुकाबला करने के लिए आपने मेहनत भी करनी है, ईमान पर मेहनत करनी है, लोगों पर मेहनत करनी है। फिर आखिरी रुकू में अफहसिबल्लदीना कफरू अन यत्तखिज़ू इबादी मिन दूनी औलिया, जिन लोगों ने कुफर अपना लिया वो फिर भी समझते हैं कि मुझे छोड़कर मेरे ही बंदों को अपना रखवाला बना लेंगे। यकीन रखो इन्ना आतदना जहन्नम लिल काफिरीन नुज़ुला, हमने ऐसे काफिरों की मेहमानी के लिए दोज़ख तैयार कर रखी है। ये जो रुकू है ना, थोड़ा सा भी बंदा अगर इसको गौर से पढ़ ले ना इसका तर्जमा, तो ये मोमिन और ईमान वाले के दिल को लरजाने के लिए काफ़ी है। अल्लाहु अकबर। आखिरी जो आयत है कुल लौ कान अल-बहर मिदादा लिकलिमात रब्बी लनफिद अल-बहर क़ब्ल अन तनफद कलिमात रब्बी वलौ जिना बिमिथलिही मददा कुल इन्नमा अना बशरुम मिथलुकुम युहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद ला इलाहा इल्ला हो। ये जो है ना वो आखिरी आयात है और बिल्कुल आखिरी है, वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा,
अल्लाह तबारक व ताला के साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। अल्लाह तबारक व ताला वहदहु ला शरीक लहू है। अल्लाह मुझे आप सबको समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए। जी अस्सलाम वालेकुम।